सो गाइस, फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल MDR हॉरर हिस्ट्री। और जो आपने 2 वीडियो में सपोर्ट दिखाया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं और मेरी टीम आज नई लोकेशन पर पहुंच चुके हैं और आज की लोकेशन धार्मिक भी है और एक हॉरर भी है। मतलब यहाँ ऐसी घटना हो चुकी है और ये हमारे गांव वालों के बुजुर्ग लोगों से पूछा है मैंने, उसकी क्लिप मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा थोड़ी देर पे। अभी थोड़े जस्ट उनकी क्लिप ली थी मैंने जब उनसे पूछताछ की थी, उनकी क्लिप ली थी। उनको क्लिप मैं आपको जस्ट आधी वीडियो एंड होने के बाद उनकी क्लिप दिखाऊंगा। उनकी जो आप सत्य घटना यहाँ इस जगह के बारे में सुनोगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और ये जगह ऐसी है ऐतिहासिक। और प्लीज़ दोस्तों, एक ही बात कहना चाहता हूँ कि मैं रात को 11-12 बजे मैं मेरी फैमिली से दूसरी लोकेशन पर मैं वीडियो शूट करने आता हूँ। तो प्लीज़ यार वीडियो में पूरा हेल्प दिया करो। आपके सपोर्ट की मेरे को बहुत ज़रूरत है। आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत अहम मायने रखता है, क्योंकि आपको पता है मैंने नया चैनल खोला है, अभी कुछ ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है चैनल खोले हुए। और आपने बढ़िया सपोर्ट दिखाया और थोड़ा सपोर्ट दिखाइए अपने भाई का। इससे बढ़िया लोकेशन मैं आपके सामने लाता रहूँगा। अगली बार अगली जो शूट होगी लोकेशन अपने यहाँ से 30 किलोमीटर दूर है, एक किला है, पुराना किला। मतलब वो बहुत ही टाइम कंडीशनर भी उसकी ख़राब है और बहुत पुराना किला है। उसकी शूटिंग भी मैं करूँगा। मैंने परमिशन ली है, जिसका वो जगह है वो परमिशन अप्रूव कर देंगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो वहीं शूट करूँगा। और वो बहुत खतरनाक लोकेशन है। वहाँ मतलब पहाड़ के ऊपर है वो महल, और कब कितना गहरा अंडरग्राउंड बना हुआ। लेकिन वो लोकेशन की बात हम बाद में करेंगे। और आज की लोकेशन के बारे में बता रहे हैं। यहाँ बरगद के सबसे बड़े पेड़, इतने बड़े पेड़, विशाल पेड़। और माना जाता है गाँव द्वारा, मैंने जो बुजुर्गों से पूछा था उनकी क्लिप में आपको बताऊँगा। उनके कहने के अनुसार यहाँ क्या है, इतना सोना है इसके ज़मीन के नीचे। और उसकी रखवाली एक सांप करता है, सांप, बड़ा सा सांप। और कई लोगों ने देखा है आसपास के गांव में जितने भी लोग हैं। और उन्होंने पूछताछ करने के बाद उन्होंने ये बताया कि भाई यहाँ बहुत डेंजर जगह है ये, और धार्मिक भी है क्योंकि यहाँ भगवान का वास है इन जगहों पर। तो देखो, हर वीडियो तो आपको पता है कि हॉरर बनाने से रहा, तो ऐसी लोकेशन भी बताएंगे जहाँ धार्मिक भी। और कुछ अगर ऐसे तथ्य जो सामने आएंगे वो हम आपको दिखाएंगे वीडियो को। और मैं थोड़ा अभी मैं आपको टीम, क्योंकि आज मैं देखो बहुत दूर आया हूँ, आज लोकेशन में आपको बताऊंगा। उससे पहले मेरी टीम से इंट्रो करा देता हूँ। मैं कैमरा पकड़ता हूँ राहुल से। राहुल जी मुझे कैमरा दीजिए, अपने जो भी यूजर है उनको दिखाइए। ये शिवराज जी है, ये हमारे ऊपर दिखाइए, ये हमारे सहयोग करता रही है कैमरामैन राहुल। तो राहुल आप कैमरा पकड़िए और मेरे को अभी लाइए। चलो तो कैमरामैन राहुल इधर जरा कैमरा कर लीजिए। तो इसी के साथ वीडियो ज़्यादा आगे लंबी बन जाएगी, तो इसीलिए अपन चलते हैं लोकेशन की तरफ और स्टार्ट करते हैं। तो कैमरामैन संभल कर, और ये मेरे साथ 3 जने, शिवराज जी मेरे साथ है, हम तीनों जाएंगे पूरे आगे। क्योंकि पहले हम 2 ही जाते थे, लेकिन आज 3 जाएंगे क्योंकि आज यहाँ माहौल भी ऐसा ही है, डर भी ऐसा ही है। हाँ, तो आपका नाम बताइए। गजमल आगे तेली बारह की जी टीम में कामोराड़ा ठाकर कर शिकरण ठाकर कर लड़ाई जी टीम में गोली चलाई थी। बाढ़ के उनको उगाना फाड़ा को फांग दो टूटे। अच्छा, आज भी टूटे हुआ है। हाँ, अच्छा। वहाँ का बाज में बणिजारा कतरा ही फोन में चंदी घाट ले गया। बाज में जो बाढ़ जब उनकी नाटी फूटी, अच्छा, उनमें एक कड़ाव निकली। और कड़ाव में मोगड़े खोद बुछाई, मजबूर किया जो खोद बुछाई नहीं निकला, हाँ बोल गई निकला, वो मजबूर होना। अच्छा अच्छा, क्या जानकारी। और मैं सुने पुराने टाइम में वहाँ एक सांप अभी भी रखवाली करता है, काला सांप जो रखवाली करता है वहाँ पे। काला सांप तो आज भी कर रहा है, रखवाली कर रहा है। वहाँ बहुत ज़्यादा सोना है इसलिए ना, आज भी कर रहा है। वहाँ सोना अभी भी है। वहाँ मतलब वहाँ पूरी पहाड़ पर सोना है ना, सोना पुराना है। और वहाँ रात को जाना सही है कि नहीं है? रात को जाना या नहीं जाना उसके बारे में मैंने मालूम करना, बाकी जीवता न रहे। अच्छा, ऐसे क्या? तो सर आपका नाम क्या है? कैलाश चंद्र। तो सर आप वो बरगद के पेड़, बालदिया पेड़ के बारे में कुछ जानकारी दीजिए आप भी। बरगद का बड़का पेड़ वो काफ़ी पुराना है। हाँ, यानी उस पेड़ को कम से कम भी हज़ारों साल के लगभग काफ़ी पुराना पेड़ है। अच्छा, काफ़ी बड़ा पेड़ है। हाँ, और वहाँ का जो मतलब लोगों का मानना है, भाई गांव वालों ने उसे पूछा है कि भाई वहाँ सोना चांदी है और वहाँ कोई सांप रखवाली करता है। ये बात सत्य है क्या? हाँ, ये बात सच्ची है। अगर सही मन से अगर आदमी वहाँ जाओ तो सत्य सामने आ जाता है। अगर कपट से या निकालने की नीयत से जाओ तो वहाँ उसके साथ दुर्घटना हो सकती है। अच्छा, वो सांप अभी रखवाली करता है? अभी भी रखवाली करता है। और कितना बड़ा हो सकता है आपके हिसाब से? सांप तो वही 2.5-3 फीट का है। 3 फीट का, काला कलर का? काला कलर का। अच्छा अच्छा, तो आपने सुना है कि भाई लोगों द्वारा कि बंजारों द्वारा? हाँ, वो बंजारा का छुपाया हुआ माल है, वो सारे उन्हीं का ही है। अच्छा, लड़ी हुई थी वो भी सत्य बात है? हाँ, बिल्कुल सत्य। जो गोली चलाई थी वहाँ पे? हाँ, सत्य। और रात के टाइम जाना वहाँ खतरे से खाली है या? बिल्कुल खतरे से।
चलो ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। सो गाइस, अब मैं आपको गूगल टाइम बता देता हूँ और इसके बाद अपन वीडियो आगे स्टार्ट करेंगे। ठीक है सर, तो आपको गूगल टाइम दिखा देता हूँ। कैमरामैन जरा फोकस करना मोबाइल पे। ये मैंने गूगल खोला है, ये क्लिक किया, ये मैं सर्च करता हूँ गूगल टाइम। कैमरामैन जरा फोकस करना, क्या टाइम हो रहा है दर्शकों को बताओ। ये यहाँ फोकस करना, क्या टाइम हो रहा है। एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ मैं। ये रिफ्रेश किया मैंने, क्या टाइम हो रहा है 10:57। अब हम वीडियो शुरू करेंगे और इसी के साथ चलते हैं लोकेशन पे। ठीक है कैमरामैन, चलो चलते हैं भगवान का नाम लेके। और लोकेशन ज़्यादा दूर नहीं है, 2 कदम 3 कदम दूर पे मैंने आपको इंट्रो देना वो समझा, सही समझा। तो चलते हैं लोकेशन। यहाँ एक कुआं है, बहुत पुराना कुआं। यहाँ सीढ़ियाँ बनी हुई है, देखो कुएं में अभी भी उस टाइम की सीढ़ियाँ देख सकते हो आप। दिखाइए कैमरामैन। सीढ़ियाँ दिखाइए, सीढ़ियाँ बनी हुई हैं यहाँ। यह मैं वापस आपको जब आऊँगा, जब मैं थोड़ा सा उतर के दिखाऊंगा आपको अंदर। तो अभी ये इसके अंदर माना गया है कि गांव वालों ने बताया कि इसके अंदर थोड़ा सा नीचे जाने के बाद पानी भरा हुआ है। पानी जब कम होता है ना तो नीचे गेट दिखता है, उस गेट के अंदर एक गुफा है। वो गुफा आज भी वही है, पर यहाँ पानी कभी कमी को यहाँ एक सांप, काला सांप 24 घंटे यहाँ रखवाली करता है इस जगह की। और यहाँ पर शंकर भगवान का वास भी है। और यहाँ पर वो कुछ ऐसी घटनाएं भी हो चुकी है जो आगे अगर कैमरे में कैद होगी तो दिखाएंगे। और कुछ एडिटिंग नहीं होगा, जो रियल होगा वो दिखाएंगे। और उसके अलावा आपको जो भी जानकारी होगी हम देंगे। अब चलते हैं हम लोकेशन की तरफ लेके भगवान का नाम, जय बजरंगबली। और इसी के साथ कैमरामैन राहुल आ जाइए और शिवराज जी आप भी पीछे रहिए ना मेरे साथ में ना। इसी के साथ चलते हैं लोकेशन की तरफ। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करेंगे। और ये बरगद का पेड़ अगर दिख रहा हो तो कैमरामैन अपने कैमरे को जूम करके बरगद का पेड़ दिखाइए। बहुत ही प्यारी लोकेशन, बहुत ही डरावनी लोकेशन, बहुत ही मतलब धार्मिक लोकेशन। हर चीज़ की यहाँ पर पूर्ति आपको दिखाई जाएगी। अगर पूरा बढ़ दिखा, ये तो नॉर्मल पेड़ है। अभी जो आगे आएंगे बरगद के पेड़ वो देखना आप, इतने 1000 2-2000 साल पुराने पेड़ है ये। अभी भी यहाँ पर वो बना हुआ है जो उस टाइम का था। जो मैं भी वो सिर्फ पूरे हम पूरे सब ये लॉकेट पहन के आते हैं, हर जगह जाते हैं माता जी का रहते हैं। मन में श्रद्धा सबसे बड़ी चीज़ है, मन में श्रद्धा। अगर देखो आत्मा का भी नुकसान नहीं पहुँचाती। आत्मा अगर गलत काम करने के लिए कहीं जाओगे तो वो तो देखो हर जगह कोई सा भी शख्स हो नुकसान पहुँचाएगा। लेकिन आप किसी भी जगह सच्चे मन से जाते हो तो वहाँ कुछ नहीं हो सकता, कोई भी कुछ आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो इसी के साथ चलते हैं, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। और ये वो जो बरगद का पेड़ जो सबसे पुराना, देखो कैमरामैन पूरा पेड़ दिखाई जाएगा। ये सब पेड़ भविष्य में, जब तक मैंने सोचा है ये पेड़ इतना पुराना है, 1000 साल से भी पुराना पेड़ है। और अभी भी यहाँ लोगों की मान्यता है कि भाई यहाँ ऐसी घटनाएं होती रहती है। और इस जगह के अंदर इतना सोना है, इतना सोना जिसकी रखवाली करते हैं। भाई यहाँ पर नर बलि देने के बाद ही यहाँ पर अगर आपको सोना चाहिए तो नर बलि देनी पड़ेगी। मतलब आपने पहले संतान को यहाँ पर बलि देने के बाद ही सोना यहाँ से आप निकाल सकते हो, वरना वो भी कोई चांस नहीं। बाई चांस अगर आगे वाले की इच्छा हो तो बात है, कोई कुछ नहीं सकता। ध्यान से एक एक कदम फूक कर रखना होगा, क्योंकि ये जगह बहुत ही डरावनी, बहुत भयंकर। हल्के में मत, हल्के में। अब आप कहते हो भैया ये ऐसे कर दिया वैसे कर दिया। भैया हम जानते हैं, हम रात को 11-12 बजे 1 बजे शूट करते हैं वीडियो। हमारी आत्मा जानती है भाई कैसे शूट करते हैं। आप आइए हमारे साथ। आज हमारे साथ कोई आने को तैयार नहीं है, हम आए हैं क्योंकि हमें ये वीडियो आप तक पहुँचानी है। हमें भी तो कोई इतना, हम भी तो घर वाले हैं भाई, हमारे भी घर है, मेंबर है, सब है। तो थोड़ा यार सपोर्ट दिखाया करो आप वीडियो में यार। आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है मेरे को। आप सपोर्ट करोगे तो मैं आगे और बढ़ूंगा। इसी के साथ चलते हैं। आ जाओ कैमरामैन, पीछे दिखाना। एक बार ऊपर की लोकेशन दिखाओ जरा, पूरी लोकेशन दिखाना है। जय भोलेनाथ, जय भोलेनाथ, जय श्री राम, जय श्री राम। ऐसी लोकेशन बहुत कम देखने को मिलती है, बहुत कम। जब तक देखो ये पेड़, जो पेड़ की टहनियाँ रहती है, माना जाता है पेड़ की टहनियाँ भी नीचे ज़मीन से कनेक्ट है, पूरी नीचे कनेक्ट है। बरगद के पेड़
ये ऑटोमेटिक टेनिया से बनकर बने हुए हैं और इतना विशाल पेड़ है। अभी तो आगे मैं आपको लोकेशन दिखाऊंगा, चलिए मेरे साथ कैमरामैन। देखिए पेड़ दिखाइए कैमरामैन ध्यान से, पूरा पेड़ यहाँ से पूरा एक एक चीज़ सब नोटिस करनी चाहिए। अपने जितने भी सब्सक्राइबर हैं सबको ये वीडियो देखनी चाहिए, उनको भी लोकेशन कोई वीडियो बनाना कोई आसान काम नहीं है। हम भी मेहनत करते हैं सर, आपके लिए करते हैं, तो आप सपोर्ट दिखाओगे तभी तो हमारा कुछ होगा ना सर। आप सपोर्ट दिखाओ तभी तो कुछ होगा ना सर। जस्ट अभी आपके आंखों के सामने कुछ हिला है खुद ही ऑटोमेटिक, तो पीछे वाला भी हिल रहा है, उधर नोटिस कीजिए। और हवा 1% नहीं है, 1% हवा नहीं है, बिल्कुल शांत माहौल है, बिल्कुल शांत माहौल। देखो टेनिया हिल रही है ऑटोमेटिक, ये देखो सब हिल रही है। नोटिस करना कैमरामैन, पूरा नोटिस करना, ये देखो ये सब हिल रही, अभी हिल रही। पहले अपन आए थे तब बिल्कुल नहीं हिल रही थी। कुछ आवाज आई इधर से, जस्ट अभी कुछ आवाज आई है। ये देखो ये अभी भी हिल रही है, पीछे वाली 1% नहीं, वो पीछे वाली जो एक भी नहीं हिल रही। ये सामने वाले जहां हम खड़े हैं पास बगल में जस्ट ये 4 टहने हिल रही है। कैमरामैन नोटिस करना, ये बहुत बड़ा साइन है, भगवान का है या भगवान के बंदों का है, लेकिन ये साइन कैमरे में रिकॉर्ड होना चाहिए। ये टहनियाँ हिल रही है, आप देखो नोटिस करो इसकी टहनियों को, ये टहनियाँ हिल रही हैं। तो ध्यान से, अभी जस्ट इधर से कोई आवाज़ आई थी, मैंने अपनी आंखों से देखा है। अभी यहाँ से कोई आवाज़ आई थी इधर से, तो इधर थोड़ा ध्यान से चलेंगे अपन, क्योंकि पीछे की लोकेशन बहुत ही ख़राब है। आगे तो ये पेड़ बरगद का पेड़ है बड़ा, और पीछे भगवान का मंदिर, उसके पीछे एक खंड है। राहुल कोई आवाज़ आई ना? ये हिला, पक्षी उड़ के गया, चमका। चलिए आगे चलिए। पत्ते पत्ते नोटिस किया जाए, वो देखो झूम करके दिखाया जाए, सामने पत्ते हिल रहे हैं। आ रहा है कैमरामैन, आ रहा है क्या कैमरामैन? पत्ते हिल रहे हैं, वो देखो। नहीं आ रहा, पास आओ थोड़ा, ये देखो इधर देखो, इधर इधर इसको नोटिस करो, ये तो आ रहा है कैमरामैन, आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। ये देखो, ये 1% हवा नहीं, ये टेनिया सब रुक गई है। टेनिया दिखाइए एक बार, पास में टेनिया दिखाइए। बस ये अब इसको दिखाइए, ये लगातार हिल रहा है। ऊपर बिल्कुल शांत है, एक पत्ता नहीं हिल रहा, ये भी हिला और ये भी रुक रहा है। देखो धीरे धीरे वापिस हिला, ये वापिस हिला। और बरगद के ऊपर, और बरगद के ऊपर देख लो आप, बरगद के ऊपर जस्ट ऊपर नीम का पेड़ उगा हुआ है। ये भी एक अच्छी बात है कि भाई देखो बरगद के ऊपर, जिसको हमारी राजस्थानी भाषा में बड़ बोलते हैं, अधिकतर लोग बड़ के नाम से जानते हैं, उनके ऊपर ये नीम के पेड़ लगे हुए हैं। और ये अभी तक निरंतर हिल रहा है, और 1% हवा नहीं है, 1% हवा नहीं है, और ये पेड़ लगातार हिल रहा है, अभी भी हिल रहा है। आप जो भी हो, हमें नुकसान मत पहुंचाना, ये बोले ये और जोर से हिला। कुछ आवाज आई थी अभी, मुझे भी आई थी, लेकिन पता नहीं चल रहा किधर से क्या हो रहा है। ऊपर एकदम शांत माहौल, यहाँ 1% हवा नहीं है, ये लगातार पेड़ हिल रहा है, वो पत्ते हिल रहे हैं। चलो आगे चलते हैं थोड़ा। निरंतर पक्षी उड़ रहे हैं, तो राजस्थानी भाषा में भागड़ बोलते हैं। चमकादड़ चमकादड़ चमकादड़, जिसको राजस्थानी भाषा में भागड़ बोलते हैं। 4 अभी मेरे मुँह के सामने से गई है। आराम से कैमरा में, उधर जूम करके दिखाओ, ये पत्ते हिल रहे हैं। हे भगवान, आइए कैमरा में किसी भी कोई ये बोले ना, ये बोले ना।
प्रॉपर दिखाइए लोकेशन। और ये वो भोलेनाथ का जो जगह है जहाँ मतलब सोना दफन यही है, इसी जगह पर जितना भी ये काल जो रहस्यमय धार्मिक स्थान जिसको बोलते हैं ये वही है। और पीछे है खंडरात, वो खंडर बने हैं, उसके अंदर भी जाके हम बाहर से दिखाएंगे आपको पूरा। तो एक बार जूम करके पेड़ ऊपर से पेड़ दिखाइए पूरा। शिवराज जी साथ में रहना, आप दूर मत जाना कहीं। हाँ भाई, ये भोलेनाथ का मंदिर भी दिखाया जाए। ये देखो सांप अभी भी यही बना हुआ है और ये बहुत ही धार्मिक स्थान है। ये माना जाता है कि भाई ये उस टाइम का पुराना स्थान है। अभी भी पास में जाएंगे, जूते वूते पहन रखे हमने, अच्छा नहीं लगता किसी धार्मिक स्थान पर किसी का अपमान करना। पर एक बार पेड़ दिखा दिया जाए झूम करके पूरा ऊपर से, ये बरगद का पेड़। बहुत ही डेंजर लोकेशन, बहुत ही खतरनाक लोकेशन। रात को फुल द चैलेंज है, जितने भी यूट्यूबर है रात को इस लोकेशन पे आके दिखाना, ठीक है ना। बड़बड़ करने से काम नहीं चलता सरकार, यहाँ आओगे ना तो पता चलेगा। एडिटिंग करके भूत डाल देते हो और लोगों को डराने से काम नहीं चलता। आना एक बार, यहाँ लोकेशन में डाल दूंगा, आना एक बार, पता चलेगा आपको क्या होता है डर। और यार थोड़ा सपोर्ट दिखाओ यार, मोबाइल चलाते हो यार पूरे दिन, 5 MB लगेंगे, 10 MB लगेंगे, एक सब्सक्राइब कर दिया करो, एक लाइक कर दिया करो यार। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और सपोर्ट की बहुत ज़रूरत पड़ेगी यार, सपोर्ट तो चाहिए ही चाहिए। आपके सपोर्ट बिना तो कुछ नहीं हो सकता, देख लो। अरे मेहनत भी इतनी कर रहा हूँ, तो आपके सपोर्ट की तो ज़रूरत पड़ेगी ना। अब इतनी रात को इतनी डेंजर लोकेशन पे यार, घर वालों से अलग, सबसे अलग मैं शूट करने आता हूँ सिर्फ आपको दिखाने के लिए। तो थोड़ा सपोर्ट दिखाया करो यार प्लीज़ यार, आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है ना। तो आपका 1 रुपया लग रहा है, मतलब आपको क्या बस एक बटन दबाना है, वीडियो आपके पास आई जाएगी, नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगी जब वीडियो अपलोड होगी। ये जूम करके दिखाया जाए, ये उस टाइम के बने हुए हैं, अभी भी मौजूद है। आइए कैमरा में। और ये वो उस टाइम का कमरा अभी भी बना हुआ है, मतलब इसको पहले मॉडर्न ज़माने का बनाया गया था। अभी मॉडर्न यहाँ पर दिन में आते हैं, बहुत जने आते हैं, रात के समय में आते हैं। यहाँ तो नाम लिखे हुए, ये तो इतना कोई खास नहीं है, लेकिन तो भी रात के टाइम यहाँ ऐसा होता है। दिन में तो नॉर्मली यहाँ गाड़ियाँ वाड़ियाँ भी चलती रहती है, आसपास थोड़ा सा दूर रोड है, सड़क है, वहाँ पर गाड़ियाँ चलती है। पर रात के समय यहाँ कोई आना पसंद नहीं करता क्योंकि ये लोकेशन इतनी खतरनाक है। ये कमरा में, इस कमरे में ज़्यादा नहीं रुकते लोग क्योंकि ये कमरा बड़ा भी है। इसके नीचे एक अंडरग्राउंड मतलब टैंक जैसा बना हुआ है। तो ये क्या है कि उस टाइम का कमज़ोर है, तो ध्यान से आना कि भाई कि दबाव झेल पाए नहीं झेल पाए। और ये देखो ये सारे मधुमक्खियों के ऊपर छाले बने हुए हैं और ये पत्ते उस टाइम में पुराने पत्ते हैं। क्या हुआ किसी ने कुछ अभी, हे भगवान, जी आराम से। कैमरामैन मेरे साथ खड़े हैं, शिवराज जी जस्ट इनके बगल में मेरे पीछे खड़े हैं। और अभी आपके सामने एक एक्टिविटी आई थी, लेकिन ये कुछ भी हो सकता है। देखो जगह ही ऐसी, हम इसके बारे में कुछ ज़्यादा नहीं बोल सकते। कैमरामैन एक बार दिखा सकते हो क्या आप? इस साइड से ले सकते हो क्या? चलो ठीक है, कोई नहीं, चलते हैं पीछे की तरफ। पीछे भी एक शानदार लोकेशन है, तो आइए कैमरामैन मेरे साथ। उस टाइम के वो कितने पुराने पेड़ हैं, कभी मजबूत। कोई आवाज़ नोटिस हुई क्या कैमरे में? इसी टाइप की कुछ आवाज़ अभी यहाँ से आई थी। दोबारा आई थी आवाज़। यार प्लीज़, ये तो इग्नोर शॉट, ये तो बिल्कुल यार आप क्लियर आवाज़ आ रही है, इसको रिकॉर्ड करो यार, ये बहुत इंपॉर्टेंट आवाज़ है यार। कुछ कीड़ा खा गया यार मेरे। कहाँ? कुछ कीड़ा खा गया यार।
है? पता नहीं क्या खा गया अरे भाई थोड़ा संभल के यार, जगह ये नॉर्मल जगह मत समझो इसको यार, कुछ खा गया थोड़ा बहुत तो यार जिम्मेदारी करो यार, बिल्कुल यार ऐसे क्या करते हो आप। आवाज नोट अभी इतनी शानदार, अभी एक ऊपर से ये टहनी नीचे टूट के गिरी है, जस्ट ये टहनी अभी यहाँ से गिरी है मेरी आंखों के सामने, आपने नोटिस किया होगा। हे भगवान, हे भगवान, हे भगवान, ये टहनी हाथ में नहीं लगाऊंगा, ये टहनी भी यहाँ से गिरी थी। बच्चे की रोने की आवाज आ रही है। ऐसा लग रहा है जैसे कोई छोटा बच्चा रोता है ना, उसकी आवाज आ रही है। इधर से आया आवाज आई थी, 100% आवाज आई थी। कैमरे में रिकॉर्ड हुई है आवाज? ठीक है। वापिस इसी तरफ से आवाज आ रही, जल्दी आओ। इस साइड से आवाज आई कैमरे में, अभी जस्ट 3 बार आवाज आई। किसी छोटे से बच्चे की रोने की आवाज होती है ना, 1.5 साल 2 साल के बच्चे की, उस बच्चे की आवाज आई थी, अभी जस्ट मैंने सुना मेरे आप। अगर इसमें रिकॉर्ड हुई होगी तो आपको 100% सुनाई देगी। ऐसे बरगद के पेड़ आपने देखे होंगे कहीं, ये इधर दिखाइए लोकेशन कैमरामैन। वाह भगवान कसम, क्या लोकेशन है, मजा आ गया। कुछ क्लिप भी रिकॉर्ड हुई, कुछ धार्मिक स्थान भी है, और ये पेड़, बरगद के पेड़, इमलियों के पेड़ में तो भूतों का वास रहता ही है, आप खुद समझते हो इस बात को। क्या हुआ, वो क्या था? निकलो यहाँ से, निकलो। कैमरामैन राहुल जल्दी, पीछे आ जाओ यार, लेनी चाहिए बच्चे की रोने की आवाज है। अभी हमला किया गया जस्ट मेरे पे, आओ मेरे पीछे आओ। सांस चढ़ गई भगवान कसम। बच्चे की रोने की आवाजें आई और एकदम पत्ते ऐसे उड़ने लग गए हवा में, आपने देखा होगा, कैमरे में नोट हुआ होता। और आप कहते हो कि वीडियो अच्छी नहीं बनाते ऐसे। अरे सर आप आओ मेरे साथ, आओ तो सही। आप बोलने से कुछ नहीं, सरकार बस एक छोटी सी हेल्प मांगता हूँ भाई कि आप थोड़ा सा लाइक और सब्सक्राइब कर दे चैनल। इससे ज़्यादा क्या मांगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं मांगता हूँ ना सर। बस एक लाइक और एक लाइक और एक सब्सक्राइब से मुझे कितनी हेल्प मिलेगी। आप तो केवल एक लाइक करोगे, लेकिन मुझे कम से कम ऐसा फील होगा कि आपने 100 लाइक किए मेरे। और कोरोना अब थोड़ा कम भी हो रहा है, तो कोरोना का पूरा निर्देश का पालन करें और आप अपने फैमिली के साथ घर पे सुरक्षित रहें और मास्क लगाएं और भारत सरकार का पूरा सहयोग करें। मैं मनीष कुमार जिनगर और मेरी टीम MDR हॉरर हिस्ट्री, जिसमें राहुल, शिवराज जी, मैं आज ये वीडियो लेकर आए हैं। इसको अपना सपोर्ट दिखाइए, मैं आपका बहुत बड़ा आभारी रहूँगा। अगली वीडियो नेक्स्ट मंडे को अपलोड होगी किले की, जो यहाँ से 30 किलोमीटर दूर है। उस किले की परमिशन मिल जाएगी। और आपको पता है अभी अंदर जाके आए हैं तो क्या हालत हुई है। अब तो अंदर जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन एक बार आपको कुएं की लोकेशन, जो हमारे कैमरामैन राहुल आ रहे हैं, वो आपको कुएं के अंदर थोड़ा मतलब ज़्यादा अंदर नहीं जाएंगे क्योंकि खतरा है, पानी भरा हुआ है फुल। और देखो हमें तैरना आता नहीं है, साफ बात तो ये है, तो हम ज़्यादा अंदर नहीं जाए। यहाँ कैमरामैन यहाँ जाए, यहाँ मैं कैमरा पकड़ूंगा राहुल की जगह। अभी मैं आऊँगा राहुल की जगह और राहुल जाएंगे अंदर, यहाँ 4-5 सीढ़ियों के आगे आपको दिखाएंगे। क्योंकि अंदर हम जूम करके दिखा देंगे, पर ये जा रहा है अंदर, तो आप देखना लोकेशन किस प्रकार की। ये कुआं बहुत चमत्कारी है, ठीक है। जब से ये मंदिर, ये यहाँ पर धार्मिक स्थान बना, ये कुआं कभी खाली नहीं हुआ। उस टाइम से भरा है, अभी तक भी भरा है। तो मैं आ रहा हूँ कैमरामैन राहुल, आप थोड़ा आगे जाना, कैमरा पकड़ता हूँ। ये मैंने कैमरा पकड़ा, ठीक है राहुल जी जाइए, आप कैमरा पकड़ लिया मैंने। और ये राहुल एक बार हमारे दर्शकों को दिखा दे, राहुल आपकी फोटो दिखा दे। आप पीछे रहना, आराम से जाना राहुल, है ना, तो ज़्यादा आगे मत जाना, कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से जाना, ठीक है। लेने दो मेरे को।
आराम से राहुल, आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं। मैं जूम करता हूँ। आइए आप आइए। हाँ मैं आपके साथ ही हूँ। मैं जूम करता हूँ, कैमरे को जूम। आराम से पकड़ लेना, पीछे ना, आराम से जाना। तो मेरी तो हिम्मत नहीं है यहाँ जाने की। ये देखो कुएं के अंदर सीटें बनी हुई। कुछ आवाज आई। राहुल आजा भाई, आजा, मत रुक, कोई आवाज। निकल निकल, मैं तो कह रहा हूँ यहाँ मत रुक भाई, निकल जा यहाँ से, निकल जा। कैमरा पकड़ इधर। वो खतरे से खाली नहीं है। कैमरा पकड़ भाई, मैं बोल रहा हूँ यहाँ मत रुको यार, तू जबरदस्ती कर रहा है अंदर जाने की। पागल, कुछ हो जाएगा, कर जाएगा यार। हर जगह वीडियो शूट करने का नहीं होता है यार। ये जगह कोई हल्की जगह थोड़ी ले रहा है यार तू भाई। यार लेने के देने पड़ जाएंगे। वीडियो बनाना एक अलग जगह यार, खुद का ध्यान रखना। मैंने मना किया था मत जा।